तो आज की अमल की बात ये है कि बहुत सारे लोगों की ये प्रॉब्लम है और बहुत सारे लोग ये कहते हैं और सोचते हैं कि हम इतनी दुआएं करते हैं लेकिन हमारी दुआएं कबूल नहीं होती है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जब मछली के पेट में थे तो वो कसरत से ये दुआ पढ़ते थे, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तो आप भी कोशिश करें कि आपकी दुआओं के आगे पीछे आप इसे जोड़े, 3-3 बार आगे पीछे लगाए और फिर आप अपनी दुआएं मांगे। इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसे ज़रूर कबूल